और इसीलिए हमें कभी भी छींक को नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि इससे आपका कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। बताता हूँ कैसे। तो देखो, जब भी हम पब्लिक एरिया में होते हैं तो साली बीच में छींक आ जाती है और फिर हम जिस्मानी रूहानी ताकत लगाकर उस छींक को रोकने की कोशिश करते हैं ताकि बेइज्जती ना हो। और जैसे ही आप अपनी प्यारी छींक को रोकते हैं तो उसका सारा प्रेशर आपके अंदर ही रह जाता है, जिससे कि आपके कान के पर्दे फट सकते हैं और सारे फेफड़े तो सारे बंद हो जाएंगे और भी कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं। तो फिर हमें छींक कितनी तेज आती है जिससे कि हमारे साथ ये सब कुछ हो सकता है। तो उससे जानने से पहले अगर ये वीडियो आप घर बैठे देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लाइक सब्सक्राइब वही करेगा जो ये वीडियो घर बैठे देख रहा है, ना कि सड़क पर। तो दोस्तों, हमारी छींक की स्पीड 100 से 150 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, जो सिस्टम फाड़ी देती है, और इसीलिए मैंने शुरू में कहा था